बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको लैस लगाना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले तो मैं बाजू पर लगा रही हूँ। आपने जो फ्रंट साइड है बाजू की, उसकी अंदर वाली साइड पे ये देखिए, मैं रख के दिखाती हूँ आपको। ऐसे आपने लैस रखनी है उसकी बैक साइड लैस की। ये इसकी फ्रंट और बैक सेम ही है। आप इसकी बिल्कुल किनारे किनारे सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से, और बिल्कुल आसान है और बहुत ही नीट लगती है। इसके लिए आपको अलग से कपड़ा जो है नीचे लगाने की ज़रूरत नहीं होती, और ना ही आपको इस तरह से ऊपर सिलाई लगाने की ज़रूरत होती है कि लेस के ऊपर आप सिलाई लगाएं डबल करके। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, तो मिनट में आप लगा सकते हैं। इस तरीके से बाजुओं पर, दामन पर, चौक पर भी लगा सकते हैं, और गले पर भी इस तरीके से लगा सकते हैं। इसके बाद हमने ये देखें, इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है कपड़े को अपने को, और जो ऊपर सिलाई है हमारी नज़र आ रही, इसके ऊपर ऊपर हमने एक और सिलाई लगा लेनी है। तो बड़ी आसानी से अंदर से अटैच हो जाएगी दोनों साइड से। बस सिलाइयाँ हमें दो लगानी पड़ेंगी। बेशक आप पहली सिलाई जो है ज़रा बड़े टांके से लगा लें मोटा बहा करके, और दूसरी आप छोटे टांके से लगा लें, तो अगर आप जल्दी लगाना चाहते हैं तो इसमें कोई इशू नहीं है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अपने सब्सक्राइब फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब के बटन को ज़रूर प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी, ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और हमारे चैनल का विजिट जरूर कीजिएगा, उसमें आपको फैशन से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने को मिलेंगी, और कटिंग स्टिचिंग से रिलेटेड भी। ये देखें, ये इसकी लुक देखें लैस की, ये बहुत ही खूबसूरत है। ऊपर सिलाई भी नहीं आई है। अब आप चाहें तो इधर तरपाई कर लें और चाहें तो सिलाई लगा लें। मैंने सिलाई ही लगाई है। तो इस तरीके से आप दुपट्टे पर भी लैस लगा सकते हैं। अगर आपका दुपट्टा बॉर्डर में बड़ा है तो आप चारों साइड पे इसी तरीके से लैस लगा सकते हैं। तो अपना ख्याल रखिएगा, हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा, जहाँ रहें खुश रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।